देखो हमारा गाड़ी स्टार्ट हो गया तो जा रहा हूँ। बहुत ही अच्छा रास्ता नहीं है, ये गाड़ी भी अच्छा नहीं है। थोड़ा इधर उधर होने से ज़्यादा बड़ा रास्ता नहीं है, बहुत छोटा है रास्ता। ऐसे रास्ते में चलाना गाड़ी अच्छा नहीं लगता मुझे। स्पीड से चला नहीं सकती, बहुत स्पीड दिया। अभी जो होना होने दो। या अय्या पानी में डूब गया गाड़ी। हा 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 हा। प्लग इन दिया, देखता हूँ क्या होता है। हाँ, फिर से स्टार्ट हुआ। कितना दूर जाएगा ये गाड़ी? सिर्फ जा रहा है जा रहा है। इतना खतरनाक रास्ता, इतना छोटा रास्ता, ज़्यादा स्पीड देने से भी गिर जाता है। और देखो कैसे जा रहा है ये गाड़ी। कितना दूर जाएगा पता नहीं, फिनिश पॉइंट किधर है वो भी मालूम नहीं। सिर्फ जा रहा हूँ जा रहा हूँ जा रहा हूँ। फिनिश तो दिखा दो। इधर कुछ है क्या? इधर कुछ नहीं, इधर जाना है। मैंने सोचा उधर कोई फिनिशिंग लाइन होगा। अभी तक ब्लेज में आ गया। पेट्रोल भरना है।